السلام عليكم. وعليكم السلام، كيف حالك؟ شكرا. سر آپ کا نام؟ شیخ امن. یہ لوکیشن آپ بتاؤ نا اپنی دکان کی، کس جگہ پہ ابھی ہم کھڑے ہیں؟ راجہ بازار میں، مکہ مارکیٹ میں، 86 نمبر میں. 86 نمبر دکان ہے؟ جی جی. کون کون سے کپڑے آپ کے پاس؟ فینسی ریشمی سب ہے، مہندی میں ہے، ورائٹیز کافی ہے. گرمیوں کی یہ بھی آپ؟ یہ 12 مہینے کی ورائٹی ہے. 12 مہینے کی ورائٹی؟ جی جی. یہاں سے ہم آغاز کریں گے، آپ نے کوالٹی بھی بتانی ہے ساتھ ساتھ، اور اس کے پرائس بھی بتانے، اور باہر مارکیٹ کے حساب سے بھی آپ نے بتانا ہے کہ وہاں سے اس کے ریٹ کم ہے یا زیادہ ہے. آپ وہاں سے اسٹارٹ کر لیں گے، آپ نے اسی کے اوپر فوکس کرنا ہے. یہ جو ہے یہ کون سی ورائٹی ہے؟ یہ مہندی کی ورائٹی ہے. اس میں لہنگا، شرارہ، فراک ہر آئٹم ہوتی ہے ہمارے پاس. تو یہ کون زیادہ استعمال کرتا ہے یہ بھی آپ نے بتانا ہے. یہ برائڈل کے لیے یوز ہوتی ہے، برائڈل کی سسٹر کے لیے یوز ہوتی ہے. اس میں ہر رینج کی آئٹم آتی ہے ہمارے پاس. اس میں 1500, 1200, 1000 ہر رینج کی آئٹم ان شاء اللہ آپ کو دستیاب ملے گی. عمر کا کیا حساب ہے، کتنے عمر کے لوگوں کے اوپر آتی ہے؟ اسٹینڈرڈ سائز میں ہی آتی ہے زیادہ تر. ہاں جی. بالکل چھوٹا ہو تو پھر اس کے ساتھ پھر اس کے حساب سے چھوٹا لہنگا آتا ہوتا ہے، مگر اس کی ورائٹی اتنی خاص نہیں دستیاب رکھی ہوئی. وہ کیا بہت کم ہوتا ہے، وہ کم ہی یوز ہوتا ہے. یہ زیادہ تر ہوتا ہے برائڈل کے لیے، برائڈل کی بہنوں کے لیے اس طرح زیادہ تر یوز ہوتا ہے. اور یہ پنجاب میں زیادہ تر استعمال کیا جاتا ہے یا باقی صوبوں میں بھی استعمال کیا جاتا ہے؟ ہر جگہ پہ استعمال کیا جاتا ہے. جی جی. اس کے بعد اسی کی طرف آ جاتے ہیں، یہ بھی کافی خوبصورت ہے. یہ جو دو لگے آپ اسی کے اوپر، یہ سفید والے کے اوپر فوکس کر لیں. جی جی. یہ ریشمی میں ہے، یہ فینسی میں آیا تھا ارگنزا پہ. اس ٹائم ارگنزا کی ڈیمانڈ بہت ہے ماشاء اللہ. اس کی کافی ورائٹی دستیاب ہے اس ٹائم. اس میں کتنے کلر ہیں آپ کے پاس؟ اس میں ماشاء اللہ میرے پاس 6 کلر پڑے ہوئے ہیں. 6 کلر پڑے. جی جی. اور ان کی قیمت کہاں سے اسٹارٹ ہے اور کہاں؟ یہ بھی 2018 اسٹارٹ آئی تھی اس کی. پھر جس حساب سے کام ہوتا ہے جس حساب سے رینج ہوتی رہتی ہے. اس کی کیا خاص وجہ کہ اتنے مہنگائی ہے 2000 تک؟ یہ ارگنزا کے اوپر کام ہوا ہوا شفون کا دوپٹہ ہے، ساتھ گریپ کی دانے دار شلوار ہوتی ہے اس کے. اور یہ گرمیوں میں زیادہ استعمال کیا جاتا ہے؟ یہ 12 مہینے کی آئٹم ہے. 12 مہینے کی لگتا ہے. تو یہ باریک ہے، گرمیوں میں زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. مگر یہ کہنا اس کے نیچے انر لگتا ہے نا، پھر اس کے حساب سے 12 مہینے کی یوز ہوتی ہے آئٹم. ساتھ یہ جو ہے ان کے حوالے سے ہم بتاتے ہیں، ریشمی میں دھاگے کے کام میں آ جاتا ہے، لائٹ کام میں آ جاتا ہے. یہ لائٹ کام میں. جی. اور اس کی قیمت کیا ہے؟ اس کی کوالٹی یہ دیکھیں، 1600, 1800, 2000 اس رینج سے اسٹارٹ آ جاتا ہے. اور اس میں کلر کتنے ہوتے ہیں؟ اس پہ آپ کو 6 کلر ہوتے ہیں. 6 کلر. جی جی. اور یہ ساتھ یہ باقی یہ جو ہے یہ اس کے ساتھ کی آئٹم ہی ہوتی ہے. جی جی. یہاں سے لے کر وہاں تک. بالکل بالکل. اس پہ ڈیزائن بھی الگ الگ ہے. ڈیزائن سب الگ الگ لگے ہوئے. اب اس کے الگ الگ ہے کہ کر کے نا ڈیزائن بھی آپ دکھائیں اس سائڈ. یہاں سے پھر ہم نیچے اسی کی طرف پھر آ جاتے ہیں. یہ جو ہے یہاں سے ابھی آپ دیکھتے ہیں، یہ جو ہے ان کے حوالے سے آپ نے بتانا، یہ کون سی؟ یہ فینسی فراک آ جاتے ہیں. اس میں ہینڈ میڈ فراک بھی ہے ہمارے پاس، مشینری فراک بھی ہے. زیادہ تر ہاتھ کے کام کے زیادہ تر چلتے ہیں، برائڈل کے چلتے ہیں، ولیمے کے لیے، برات کے لیے. اس کی پہچان کس طرح ہوگی یہ جو ہے نا، اگر کہ یہ ہاتھ کا بنا ہوا ہے یا مشین کا ہے؟ اس کی وہ دیکھ سے پتا لگ جاتا ہے آپ کو. دیکھیں نا، وہ دیکھیں اس کے کام میں فرسٹ والا نا. آپ دکھائیے نا ہمیں. تو اس طرح عام بندے کو تو نہیں پتا ہوتا نا. یہ فرسٹ والا جو ہے نا، اس کے یہاں سے دیکھیں، ہینڈ میڈ کام ہے، فل پتا لگ رہا ہے. یہ دیکھیے اس کا، یہ سب چپک نہیں ہے کہ ہاتھ کا کام ہے یہ سارا. ٹھیک ہے. ایک دیر میں اس سے اتر جاتے ہیں. اس کی کوئی کمپلین نہیں ہے انشاءاللہ. اس کے کام کی بھی گارنٹی ہے، کام بلیک نہیں ہوتا ہے. اس کو صرف پرفیوم سے بچاؤ، اس کے علاوہ کام کی گارنٹی ہوتی ہے. اس پرفیوم سے ہی اتر جاتے ہیں؟ پرفیوم جس کا رنگ کالا ہوتا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی کمپلین نہیں ہے اس کی. نہیں، یہ اوپر یہ جو چیز ہے یہ اتر جاتی ہے اس سے یا یہ اترتی ہے؟ مگر فینسی سو کی زیادہ دھلائی نہیں ہوتی جلدی. تو پھر اس کے ساتھ لوگ کیا کرتے ہیں جب اس کی دھلائی نہیں کرتے؟ کہ ایک دفعہ ہاتھ سے کپڑا مار کے بس صاف کر لیتا ہے کہ داغ شاگ لگ جائے. یہ جو ہے یہ دوسرا اسی کی طرف. یہ مشینری کام ہے. یہ مشینری. اب اس کی بھی پہچان بتاؤ نا، عام بندے کا تو نہیں پتا. آپ کو تو پتا ہے آپ کا کتنا کام ہے. بالکل. یہ مشینری میں آئے تھے، دیکھے یہ ساری سلائی لگی ہوئی ہے ایک ایک. وہ ہاتھ کا کام ہے. یہاں پہ اس کو بھی کھول لینا، دونوں کو ایک ہی ٹائم پہ کھول لینا تو پتہ چل جائے گا کہ کون سی ہاتھ میں ہو رہے. یہ سلائی والے میں یہ دیکھیے، یہ سلائی، یہ لگی ہوئی ہے، سلائی لگی ہوئی ہے. اور یہ ہینڈ میڈ ہے، دھاگے کا ایک ایک سوئی سے لگا کے لگایا ہوا ہے. اور ان کی قیمتوں میں کیا فرق ہے؟ یہ آپ کو ملے گا کیا نام ہے، 5500 میں. جو یہ والا آپ کو 3500 میں ملے گا. تو یہ سستا کیوں ہے؟ اس کے اوپر تو زیادہ کام ہوا ہے. مگر وہ کام مشینری کا، یہ ہاتھ کا کام ہے. یہ جلدی اتر جاتے ہیں. کام اس کی بھی کمپلین نہیں ہوتی ہے، مگر ہاتھ کے کام مشینری کام میں ریٹ وائز فرق آیا تھا. کیونکہ یہ جا کے آگے جا کے 5-5, 7 ہزار میں بکتی ہے. یہ ہول سیل منڈی ہے یہاں پہ، اس لیے ریٹ مناسب ہوتا ہے. اس لیے تو آپ سے پوچھو کہ آپ نے باہر کا ریٹ بھی بتانا ہے اور یہاں پہ ہول سیل کا بھی. جی جی. اسی سے یہ 5-5 ہزار کی آگے جا کے میکسیمم بکتی ہے آرام سے. آئٹم یہ جو ہے یہ کون سا ہے؟ یہ بھی ہاتھ مشینری کام ہے، مگر یہ آئے تھے پیور کپڑے کے اوپر. یہ پیور کپڑے پہ آئے تھے. پاکستانی بنے ہوتے ہیں یا چائنا کے ہیں؟ یہ آتا ہے کراچی بیس کے آئٹم. کراچی بیس کے. تھوڑا ہم اس سائڈ پہ ہوں کیونکہ نیچے راستہ نہیں. یہ وہ جو ہے نا آپ اسی کی طرف جاتے ہیں. یہ کون سے ہیں؟ یہ شارٹ فراک کے ساتھ شرارہ آتا ہے. اسی طرح ہاتھ کام میں سلور میں، سلور کام میں آئے تھے. یہ دیکھو، یہ ذرا آپ اس کو اتار سکتے ہیں پورا، اس کو دکھائیے کیونکہ یہ خوبصورت بھی ہے نا، تھوڑا اچھا لگ رہا ہے. اس میں ماشاء اللہ ہمارے پاس کلر اسکیم الگ ہوتی ہے. سیم میں چاہیے سیم میں مل جاتا ہے.
क्या नाम है, कलर स्कीम में चाहिए, कलर स्कीम में आपको सादा लोगों के लिए भी बताओ कि कलर स्कीम क्या है और जो है ना सादा आता है इसमें जो स्किन आ जाता है, पीच आ जाता है, रेड आता है, सी ग्रीन आता है, इसमें आगे मेन मेन शोक शोक शेड होते हैं, वाइट आ जाता है, फुल वाइट में ही मिल जाता है, ब्लैक आता है, काफ़ी डिजाइनिंग वेरिएबल होती है हमारे पास। इसका दुपट्टा जो है ना सर के ऊपर रुक जाता है या गिर जाते हैं? इसका होता है माथापट्टी, इसलिए बनाया होता है ना ये वन साइड माथापट्टी होता है कि ताकि सर पर लिया जाए ना रुका दे, पावर टिक गिरे ना इस चीज़ की वजह से। वैसे ये आम गिरता है अगर ये ना हो इसके ऊपर, वो फिर जाहिर बात है फिर साफ से कवर नहीं जाता है वो। ये कौन सा कपड़ा है? ये भी प्योर शिफॉन पे बना हुआ है। और इसके नीचे वो कुछ और पहनना पड़ता है या सिर्फ? जाहिर बात इनर तो लगता ही लगता है, रेशमी जितनी वैरायटी होती है इसमें इनर लाजमी दस्तियाब होता है। और ये सोने के लिए तो लोग नहीं इस्तेमाल करते, सिर्फ जो है ना शादी वाले दिन, शादी ब्याह के लिए, सिर्फ जस्ट शादी ब्याह के लिए इस्तेमाल होता है। इसको रख ले और भी बात करते हैं, आपके पास काफी अच्छी क्वालिटी है और काफी सस्ती भी है, रेट बाहर से आप लोगों के रेट थोड़ा कम है ना? इंशाल्लाह इंशाल्लाह इस चीज की बेगम। और क्या ये जो है नेट में आ जाती है? ये नेट वाला भी आप दिखाइए ना, ये आ जाता है सितारे के काम में आ जाता है। ये मार्केट में जाके 3,000 की शर्ट सेल होती है, मगर यहाँ पे हम 1,500 में दे देते हैं कस्टमर को। और इसमें क्या ये 3 पीस है, 2 पीस है, क्या है ये? इसके कलर स्कीम होती है, मतलब हमारा होता है ना, मतलब परचून का काम भी होता है, साथ होलसेल का भी, एक पीस भी दे देते हैं, दर्जन पीस का भी होता है, वो फिर उस हिसाब से कलर स्कीम पड़ी होती है। इसे अगर किसी ने जोड़ा बनाना हो तो क्या तरीका कार करेगा? ये 2 गज की कटिंग की शर्ट होती है, बकाया वो आपकी मर्जी होती है, फ्रॉक बनाना फिर 2.5 गज की कटिंग देते ज्यादा भी दे देते हैं, ऊपर नीचे कट कर। इसमें कितने कलर है आप करीब से? ये कलर दिखाइए इसकी नीचे पड़ी हुई है बेसमेंट में, बकाया इसके डिजाइन ये है, इसके अलग अलग डिजाइन होते हैं, सेपरेट डिजाइन है। कलर स्कीम का क्या मतलब है ये जरा आप सादा अल्फाजों में हमें समझाएं। कलर स्कीम मतलब कि इसका होता है, जाहिर बात है हर डिजाइन का ना कलर स्कीम आती है, कस्टमर मांगता है कि एक कस्टमर ने पहना होता है कलर, वो कहता है मुझे इससे हट के कलर चाहिए, फिर उसके लिए कस्टमर वेरिएबल करना पड़ता है हमें हर कलर स्कीम। ज्यादा कलर आपको इसमें दिखाने पड़ते हैं, इस साइड पे ये अलग है या यही चीज है? अलग है, सब फैंसी में, वो हैवी काम में आता है, लाइट आते जाइए। आपने डिटेल से बताने अपने शॉप में जितनी चीजें आपके पास है ये भी दिखाइए ना, ये चीज़ है, क्योंकि काफी लोग फिर देखेंगे और आपकी तरफ आएंगे, आपकी दुकान ढूंढेंगे फिर लोग। ये आता है फैंसी में कुंदन के काम में आता है, कुंदन का काम हुआ होता है खाटी कपड़े के ऊपर, हुआ है प्योर खाटी कपड़े के ऊपर। ये हाथ का, ये मशीन का, ये भी साथ ये इसके ऊपर कुंदन का काम है, हाथ का भी होता है, मशीनरी दोनों काम हुए होते हैं इसके ऊपर, साथ इसकी बैक अलग सेपरेट काम में होती है, बाजू सेपरेट काम में होता है, फिर उसके बाद 9mm दुपट्टा कहलाता है, ये भी काम हुआ होता है दुपट्टे के ऊपर, इसका दुपट्टे का नाम 9mm कहलाता है, उस हिसाब से दुपट्टे के काम के हिसाब से नाम रखा होता है 9mm, इस तरह काम का काम होता है। और इसमें कहाँ से कीमत स्टार्ट है और कहाँ तक है? इसमें मेरे पास कम से कम जो रेंज में आती है ना वो आपको मिलेगी 4500, इस रेंज से स्टार्ट आती है, फिर उसके बाद 5,000-5,200 गला दामन में आ जाता है, फिर उस हिसाब से उससे हैवी आ जाता है, फिर जितना हैवी हो काम उस हिसाब से रेंज में जाती है, फिर इसमें जाते हैं तकरीबन 6,000 तक की वैरायटी में दस्तियाब है। ये नीचे ये सारे कलर है होलसेल में, यही तो हम कह रहे हैं होलसेल डिजाइन है, ये सब सेपरेट डिजाइन सैंपल रखे होते हैं यहाँ पे हाथ में, फिर कस्टमर जब कहता है कलर स्कीम दिखाओ फिर हिसाब से कलर दिखा देते हैं। और ये कपड़े सारे एक ही कपड़ा है या कपड़ा अलग है? इसमें मसूरी भी चल रहा है, ब्रोशिया चल रहा है और गंजा चल रहा है, इस टाइप की डिजाइनिंग होती है, हर किसी की अपनी डिजाइनिंग दस्तियाब है। ये और फिर ये नया डिजाइन आया हुआ है कुंदन, मतलब के लाइट वेट में काम होता है, गला दामन स्टाइल में आया हुआ है, ब्रोशिया कपड़े के ऊपर बना हुआ है, प्योर ब्रोशिया, ये नहीं कि लोकल पे, और इसके साथ बैग से ही काम ब्रोशिया दुपट्टा है, नगों का काम छट्टा दिया होता है साथ के काम में, जैसे बता फैंसी सूट होता है सादा ब्रोशिया दुपट्टा सारा अच्छा नहीं लगेगा इसके, इसलिए ब्रोशिया के ऊपर नग का काम भी दे देते हैं हम साथ के, कस्टमर की डिमांड भी चीज़ पूरी भी हो जाए और चीज़ अच्छी भी लगे। ये पाकिस्तानी है या बाहर मुल्क है? ये भी चाइना का उधर का आ रहा है, कराची का माल आ रहा है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। और इसके साथ वो दामन, और दामन जी जी गला दामन में होता है, हमारे पास हमें आते हैं 4-4 पीस आते होते हैं, हमारा मेन होलसेल का काम होता है, एक पीस दिखाया दर्जन पीस निकाल दिए, जितने कलर स्कीम होती है ना उस हिसाब से उसके कलर पीस निकाल देते हैं, बकाया फिर होता है परचून में होता है, फिर उसका अलग साहब आ जाता है। और इसकी कीमत कहाँ से शुरू है और कहाँ? ये भी आपको 3,500-3,200 इस रेंज से स्टार्ट आई थी, इसमें आइटमें होती है काफ़ी बीच में, फिर साफ से रेंज है। कितनी अभी ये महंगी नहीं हुई, बाकी सारी चीज़ें तो महंगी हो गई है? बस यही बात है ना, असल में हमारा होलसेल का काम है, यहाँ पर रेट मुनासिब होते हैं, बकाया परचून में चले जाओ वहाँ पर आपको 5,000-6,000 की आइटम मिलती है, वहाँ जाके वो इनर लगा देते हैं, बस उसमें आपको वैरायटी कह देते हैं कि चीज़ अच्छी बन गई है, मगर हमारी वो चीज़ की आदत नहीं है, हमारी जो चीज़ हमने वहाँ पर आगे देनी है वही हमने यहाँ पे रेट में देनी है। ये नीचे ये भी यही चीज़ है, अलग डिजाइनिंग में डिजाइनिंग अलग है लेकिन कपड़ा एक ही है ना? हाँ जी कपड़ा एक ही आता है मगर डिजाइनिंग अलग में आता है। उसके साथ ही दूसरे इसी की तरफ चलता है, ये कौन सा? ये आता है फिर लहंगा आता है मेहंदी के लिए, इसमें कलर स्कीम आती होती है, मल्टी आ गया, ब्लैक आ गया, हर कलर में आता होता है, इस तरह लहंगा होता है, ऊपर जमा हुआ शर्ट होती है, नेट का दुपट्टा होता है। वैसे हमारे जो व्यूअर्स है ना ये के पिके पूरी दुनिया में देखी जा रही है ना, कुछ लोगों को इस लहंगे के बारे में नहीं पता, ये के पिके में या अफगानिस्तान में या इसके साथ जितने मुल्क है वहाँ पे नहीं इस्तेमाल
किया जाता है, इसके बारे में आप थोड़ा डिटेल उनको बताइए। ये लहंगा इसलिए मतलब ज़्यादातर यूज़ होता है शादी के लिए, मतलब कि मेहंदी का ड्रेस होता है ना ब्राइडल के लिए ज़्यादातर यूज़ होता है। तो मेहंदी का मतलब ये कि वलीमा से एक दिन पहले जो वो लगाते हैं? नहीं नहीं, बारात से एक दिन पहले नहीं होता, बारात से पहले दिन जी हाँ जी, फर्स्ट डे नहीं होता जो, उसमें यूज़ होता है ये चीज़। फिर साफ ये जाहिर बात है जिसका अगर धागा चला होता है ज़्यादातर उसका लगे शर्ट ऊपर यूज़ होती है, पिंक कलर हो गया इस तरह की ना शर्ट कंट्रास्ट में यूज़ होता है। के लिए इस्तेमाल करते हैं जी हाँ जी, शलवार इसकी अलग पहनी जाती है, मगर ये ऊपर लहंगा होता है स्टाइल करने के लिए, फैशन करने के लिए, फैशन के साथ साथ चलने के लिए। और इसमें कलर कितने होते हैं? बस एक ही कलर, माशाल्लाह 4 के 5 कलर आते होते हैं, मल्टी आ गया, ब्लैक आ गया, स्किन आ गया, ऑरेंज आ गया, पिंक आ गया, हर कलर स्कीम इसमें आती होती है। इसमें भी तो इसमें जो ये जो इस्तेमाल करते हैं ना, ये उसके मेहंदी के कलर के हिसाब से लगाते हैं लेके जाते हैं या वैसे इस तरह ले? वैसे ज़्यादातर मेहंदी के लिए यूज़ होता है, फिर उसके अलावा अक्सर कस्टमर होता है कि ब्लैक कलर मांग लेता है, जिस डिमांड से मांगता है फिर उसको दिखा देते होते हैं, बकाया ज़्यादातर मेहंदी के लिए यूज़ में जाता है ये वाला। उसके साथ जो कमीज पहनते हैं वो भी आप लोगों के पास है? हाँ, वो कमीज़ होती है मगर अनस्टिच होती है, जामा वाई की शर्ट होती है अनस्टिच होती है, वो भी आपके पास ही होती है, क्योंकि ये होती है ना लहंगा होता है इसका शॉर्ट ऊपर शर्ट बनती होती है, वो फिर हर कोई अपने साइज की बनाता है, स्टैंडर्ड साइज हिसाब से बनाता है। इसकी कीमत कहाँ से शुरू है और कहाँ तक? ये आपको मिलेगा 2500, 2800, 3200 इस रेंज से इसके ऊपर जाता रहता है, फिर हर रेंज में जाता है इसकी आइटम चली जाती है। ये क्वालिटी पर ये आगे जाके 5000-4500 में फिक्स प्राइस में सेल होती है जाके। इसके अलावा और कौन से वो भी आप दिखाइए? फिर उसके अलावा आती है प्योर शिफॉन पे आ जाते हैं, प्योर शिफॉन की वैराइटीज आ जाती है, नगों के काम में होता है, मशीनरी काम है, ऊपर सारा हैंडमेडेड काम हुआ होता है, ये चीज़ होता है प्योर शिफॉन में होता है। फ्रेंड इस तरह काम वाली होती है, बैग भी काम में आती है इसकी, ये बैग काम में आती है, ये दुपट्टा आता है प्योर शिफॉन दुपट्टा होता है, ये नहीं कि लोकल कपड़ा जिस कपड़े के ऊपर बेस बनाई होती है उसी कपड़े के ऊपर दुपट्टा और बैग बनाई जाती है, ये नहीं कि सेपरेट कपड़ा। ये जो है ना सर के ऊपर टिकता है या ये सर के ऊपर टिकने वाला होता है इसका, ये इसका कोई इशू नहीं होता कि सर के ऊपर टिक नहीं रहा ये वो, इसकी कोई कंप्लेन नहीं इस चीज़ की होती है। चलो उसके साथ वो दूसरे वो जो है वो भी यही चीज़ है या आपको दिखाए थे वो कौन? फिर उसके अलावा फ्रॉक जो उस टाइम दिखाए थे आपको वो चीज़ है, फिर उसके बाद जामा हुआ शलवार में ये चीज़ दिखाई है जो ना काफ़ी लोग देखते हैं, ये क्या है ये ज़रा आप? ये आई थे जामा वाई शलवार में प्योर बनारसी शलवार, एक होती है जामा वाई शलवार, ये थोड़ा यहाँ पे हम खोल लेते हैं ना क्योंकि ये चीज़ जो है ना काफ़ी ज़्यादा लोग सर्च कर रहे होते हैं। ये आई थे एक आता है जामा वाई शलवार आती है, ये आई थे बनारसी शलवार पे प्योर बनारसी होती है, ऊपर प्योर ऑर्गेंजा की शर्ट होती है, इसमें हमारे पास 2 के 3 डिज़ाइन वेरिएबल है इस टाइम, वरना 4-4, 5-5 डिज़ाइन अलग अलग डिज़ाइनिंग आती होती है हिसाब से, बैक बाजू सब काम में प्योर ब्रोशिया के साथ दुपट्टा लगा होता है, काम वाला वजन वाले या थोड़ा हल्का ही है? ये भी लाइट काम में आता है, ये लाइट काम में चलता होता है, हैवी काम में आता है जो नगों के काम में आता है, कुंदन के काम में या नगों के काम में उसको हैवी काम में लाया जाता है। ये आता है ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है गर्मियों में, ये 12 महीने की आइटम होती है ज्यादातर देश में, शादी ब्याह के ना वरी वगैरह बनाने के लिए उसमें काफी कस्टमर रखता है, 3-4 घंटे के लिए वो इस्तेमाल करते हैं। फिर ये सही बात है, ये होता है शादी ब्याह की आइटम होती है, मतलब कहीं फंक्शन में चला गया वहाँ पहनी जाती है, या फिर किसी घर चला गया दावत शावत में वहाँ पहनी जाती है, इस तरह नहीं की गाय यूज की चीजें नहीं होती, ये ज्यादातर देश फैंसी सारी होती है। और इनकी कीमत कहाँ से शुरू है और कहाँ तक है? ये भी तकरीबन इतने से ही होता है, 3000, 3200, 3500 इसे स्टार्ट आते हैं। कलर होते हैं इसमें 8 कलर आते हैं, 9 कलर आते हैं किसी में, कलर स्कीम में कहोगे कलर स्कीम ये होती है इसकी, ये कलर स्कीम जरा आप इसकी दिखाइए, ये आप देख सकते हैं स्कीम होती है, इसमें वो डिजाइन है और एक डिजाइन है, ये अलग डिजाइन है और ये अलग डिजाइन है, डिजाइनिंग अलग अलग आती है और कपड़ा एक ही है ना दोनों का? काम एक ही है, कपड़ा एक ही होता है, मतलब शर्ट की सिर्फ डिजाइनिंग चेंज आई होती है इसमें। वालेकुम सलाम सर, आप जरा कपड़े तो हमने देख लिए सारे बता दिए, आप उसमें आप टाइमिंग भी बताओ कौन से भाई यहाँ पे होते हैं वो जरा आप? इधर मैं तो मेरा नाम शेख हयात है, ये मेरा भाई शेख अमन, ये हमारे साथ भाई होते हैं, नाम साजिद नाम है, तो हम तीनों भाई इधर हमारे फादर साहब होते हैं, वो इस टाइम आए नहीं है, तो हमारी इंशाल्लाह दुकान सुबह 10:30-11 खुल जाती है, तो रात 9 बजे तक मेरे दुकान पर होते हैं, तो हफ्ते में 6 दिन होते हैं, फ्राइडे हमारा ऑफ होता है, फ्राइडे मुकम्मल ऑफ होता है, बाकी हमारा 6 डेज खुला होता है हमारा फुल। क्या पैगाम देना चाहते हो, काफ़ी लोग देखते हैं उनको, आप यहाँ के रेट के हवाले से क्या कहना चाहते हो? इंशाल्लाह कोई कस्टमर हमारे पास आएगा तो हम मार्केट से उनको रेट कम ही देंगे, हमारी कोशिश होती है हमारे पास कस्टमर आके बैठता है तो हम उसको कम से कम रेट देके वो मुतमईन होकर यहाँ से जाए। एक जोड़ा भी दे देते हैं और दर्जन के हिसाब से? जी बिल्कुल, हमारा वैसे काम दर्जन के हिसाब से, अगर कोई कस्टमर आ जाता है कि हमें एक सूट चाहिए तो हम उसको दे देते हैं, उसको इस चीज़ में तंग नहीं करते। किसी को शादी के लिए ज़रूरत हो तो उसके लिए आप लोग फिर बेचते भी है या यहाँ पर सिर्फ दुकान में जो ना? जी वो दुकान भी हम करते हैं, जो भी होते हैं शादी वगैरह के लिए जिसको भी चाहिए, बाकी वो हिसाब होते हैं, कोई दुकान शिकायत का करना वो खुद कर लेते हैं। आपसे कांटेक्ट करना चाहे या आपकी दुकान सर्च करना चाहे तो किस तरीके से? तो आप उनके ये कार्ड रिसीव करा, ठीक है, शहजाद के नंबर अगर आप बता दें तो वो सबसे बेहतर होगा। शहजाद के लाते है, इसमें मेरा नंबर है 03157633001 और एक छोटा भाई इसका नाम है शेख अमन, इसका नंबर है 03599439178।
ठीक है, इस टाइम ये आप लोगों के साथ कांटेक्ट कर सकते हैं, मर्जी कर सकते हैं, ये 24 आवर्स हमारे मोबाइल ऑन होते हैं, इसका कोई इशू नहीं होता इसमें। दुकान का अगर लोकेशन आप दोबारा बताइए तो फिर शहजाद के रात मक्का मार्केट दुकान नंबर 86 राजा बाजार रावलपिंडी। चलो शुक्रिया, थैंक यू।